DJ Hemant Raj. मैं अजय नागर नहीं, अजय देवगन हूँ। ये लोटा नहीं, ये पापी गुड़िया है। बेटी जिंदगी लूनी टून नहीं है कि जितना प्यारा दिन है उतने प्यारे हम। दुनिया मारती रहेगी अपनी ये स्ट्रॉबेरी दुनिया ना कहीं और जाके बसाइयो। मजाक को मजाक की तरह लिया करो। और अभी बताता हूँ मैं इतनी यूनिटी क्यों है तुम में। तो कैसे हैं आप लोग? Raj. वो आतिशबाजी लोड़ू तेरी मेरी मेरी तेरी कहानी से आगे कहानी बढ़ती नहीं है तुम्हारी। नहीं तू एक काम कर, तू ना स्ट्राइक मार बहनचोद। अभी तो तू बैठे हैं यहाँ पे, तू मार स्ट्राइक। पेड़ की डाली पे बैठकर कटाई करोगे तो भोसड़ी के खुद भी गिरोगे। हर विवेक ओबरॉय के लिए एक सलमान खान जरूर होगा। और मेरे को बहुत लोग बोल रहे हैं कि वी आर वेटिंग फॉर कैरी मिनाटी का वीडियो। लेट कैरी मिनाटी रोज सामने से। ओके, इट वुड बी अ लवली अपॉर्चुनिटी। कैरी मिनाटी मेरे को रोज करेगा, मैं खुश हो जाऊंगा यार। हरामी मानुस 2 दिन में पलट गया। वाह, बोली ना खुश। अब उनकी जानी निकलनी चाहिए तुझ में से, वरना महाभारत और रामायण साथ में होगी। Raj. और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।